देख रहे हैं तेजी से बढ़ता है यूट्यूब चैनल केडी न्यूज 24। मैं दीपाली गुप्ता, ये नजर डालते हैं इस वक्त की बड़ी खबर पर। सीएमओ कार्यालय में एसीएमओ साहब भरते नजर आए खर्राटे। कानपुर देहात जनपद के सीएमओ कार्यालय के सीएमओ कुलदीप तोमर अपने दफ्तर के कक्ष 6 में कुछ इस तरह से काम करते नजर आए, जहां उनके कार्यालय के दरवाजे पर मास्क लगाकर ही प्रवेश करें और धूम्रपान निषेध की अपील छपी देगी। लेकिन साहब खुद ना तो मास्क लगाए दिखे और कुर्सी पर बैठकर खर्राटे भरते नजर आए। अब देखना यह है कि अधिकारी इस मामले में कितना संज्ञान लेते हैं और इन पर इस दायित्वपूर्ण भरे कार्यों का कितना असर होगा। जबकि जनपद में गांव-गांव बुखार से लोग पीड़ित नजर आ रहे हैं, लेकिन साहब की कार्यशैली इस तरह दिखी। संवाददाता सुनील कुशवाहा की खास रिपोर्ट केडी न्यूज 24 के लिए। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.